नमस्कार दोस्तों, आपका यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में आप लोगों को एसएससी सीएचएसएल प्रीवियस ईयर यानी 2014 का टेस्ट में कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक कितना था और टाइपिंग टेस्ट में कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक्स कितना था, ये मैं बताऊंगा, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2015 में जो कट ऑफ परसेंटेज मिस्टेक हो या 2016 में वो क्या हो सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग टेस्ट में कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक्स की। तो टेस्ट में चाहे वो एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, एक सर्विसमैन हो, ओएच हो, एचएच हो और वीएच, सबका कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक था 7%। और अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल का कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक था 5%। अब बात करते हैं हम लोग टाइपिंग टेस्ट में कट ऑफ ऑन परसेंटेज ऑफ मिस्टेक्स। तो एससी में 10%, एसटी में, ओबीसी में, एक सर्विसमैन में, ओएच में, एचएच में, वीएच में, सब में जो है कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक्स था 10%। और अनरिजर्व कैटेगरी में 7% था कट ऑफ परसेंटेज ऑफ मिस्टेक्स। तो दोस्तों, ये मैंने जो पीडीएफ है ये एसएससी की ऑफिशियल साइट से लिया गया है, ये कोई फेक नहीं है। ये एसएससी सीएचएसएल 2014 का है। अभी एसएससी सीएचएसएल 2015 का रिज़ल्ट आने वाला है टाइपिंग टेस्ट का, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आप अंदर हैं कि बाहर हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। थैंक्स।